गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, इन माय लास्ट लेक्चर्स वी हैव डिस्कस अबाउट द एंशिएंट ओलंपिक गेम्स। नाउ टुडे वी विल डिस्कस अबाउट द मॉडर्न ओलंपिक गेम्स। आफ्टर 394 बीसी, व्हेन द थियोडोसियस द किंग ऑफ रोम व्हेन ही वाज स्टॉप द ओलंपिक गेम्स इन ओलंपिया वैली, After thousands of years, it was again started in 1896. The first modern Olympic game took place in Olympia in 1896. How it was started and by whom it was started? If we go through the history of modern Olympic Games, the credit goes to the for modern Olympic Games goes to Pierre Baron de Coubertin. Who is Baron de Coubertin and why he was started the modern Olympic Games? The Baron de Coubertin is born in Paris on 1st January 1862, and his parents want him to join a scientific academy, but after some time he left it and started studying political science. Through study of political science, he came to know about the national and international problem, and he thought that the national and international problem could be easily solved through the Olympic Games. While studying political science, he studied about the ancient Olympic Games also. So he think that if there is any international or national problems, if we are again organize the Olympic Games, then it should be possible to solve the all these problems. And Coubertin dreamed to restart the Olympic Games, and he called meeting of various countries in 1893. Some countries like Italy, Greece, Spain and Sweden were in favor of commencing these games, where rest of the countries opposed. Kuch countries chahti thi ki ye games fir se start ho, aur kuch countries nahi chahti thi. So in that meetings in 1893, no solution has come. Again on 16 June 1894, Coubertin has organized one meeting and call all the countries, but only 13 countries was participated. It was held in Paris, where 75 representative participants from 13 countries. And Coubertin has addressed the meeting, and it was resolved that sports competition should be held every fourth year on the line of Greek Olympic Games, and every nation should be invited to participate. Means us meeting mein decide hua ki Olympic Games dobara karaye jaye aur ye usi tarah se honge jaise ancient Olympic Games hote the, after every 4 years, or all the nations will invite to participate in this tournament. This games. बहुत ही कोशिशों के बाद, after much endeavor of Coubertin succeeded in enlisting worldwide support, and the first modern Olympic Games were held in Athens in
1896 कुबर्टेन के अथक परिश्रम से ये गेम्स दोबारा जो हैं वो 1896 में स्टार्ट हुए। इन 1896 एथेंस ओलंपिक गेम्स वर द फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक गेम्स एंड ओनली 9 कंट्रीज आर पार्टिसिपेटेड इन द फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक गेम्स एंड दिस नंबर इज ग्रेजुअली इंक्रीज एंड इन 1972 मुंच ओलंपिक गेम्स 122 कंट्री हैज पार्टिसिपेटेड एंड इन 2016 रियो द जेनेरियो वाज होस्ट द ओलंपिक गेम्स देयर 186 कंट्रीज वाज पार्टिसिपेटेड इन दैट गेम्स। Well, this games is conducted after every 4 years. But when the World War First and World War Second is going on, that times the Olympic Games was not held. And presently, in 2020, Tokyo, Japan is going to host the Olympic Games, but due to COVID-19 pandemics. This Olympic game is postponed and it will be organized on the 2021. Now, after organizing the first modern Olympic games, the Coubertin has think about the some motto about the Olympic flags, about the awards. Now the Olympic motto was coined by the French educator Father Didon in 1895. And the Olympic motto is comprised of 3 Latin words, that is Citius, Altius and Fortius. It means faster, higher and stronger. Olympic ka yo motto hai, तेज, ऊंचा और मजबूत। ये 3 कैटेगरीज में ओलंपिक्स जो हैं कंडक्ट किए जाते हैं, या हम कह सकते हैं कि ये 3 कैटेगरीज के लिए जो है वहाँ पीपल एक दूसरे से कंटेस्ट करते हैं। फास्टेस्ट रनिंग इन 100 मीटर रेस, ही कुड बी फास्टेस्ट मैन इन द वर्ल्ड एंड getting a medal in a high jump, that is called the higher man or higher achievements, and the stronger man in the weightliftings. So the motto of modern Olympic game is Citius, Altius, Fortius, means faster, higher and stronger. After the motto, Coubertin think about the official flag of Olympic Games or International Olympic Committee, and it was created by Coubertin in 1913 and it was inaugurated in 1914 in Paris, but officially it was hosted in 1920 Olympic Games, which was held in Antwerp. Or ये International Olympic Committee ने इसको officially 1920 Olympic Games में host किया और ये officially रूप से सामने आया। And the flag was made of white silk, consisting 5 interlocking rings, and these 5 rings are representing 5 continents like America, Europe, Australia, Asia and Africa.
And all the five rings are having different colors in a sequence, three on the top and two on the bottom. The first ring is in blue, then black, red, and the bottom one is yellow and green. And these five rings are a symbol of Olympic Games. And we know that there are seven continents and five rings are there in a Olympic flags. And these five rings are representing five continents. The Olympic rings is a symbol of the Olympic Games. The Olympic ring consists of five interlocking rings, three on the top and two on the bottom. The five rings represent the five continents in the Olympics: Africa, America, Asia, Australia, and Europe. The rings interlocking signify the meeting of the athletes from the five continents. From all five continents, all the athletes are coming at one platform and they meet each other. The colors of the rings are blue, yellow, black, green, and red. Every country that participates in the Olympic has one of the five colors in their flag. Means, जो भी कंट्री ओलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट करती है और वो जो फ्लैग लेकर मार्च पास्ट करते हैं, तो ये जो फाइव रिंग्स हैं इनमें से कोई एक कलर जो है उनके फ्लैग में होना चाहिए. द ओलंपिक फ्लैग इज वाइट इन कलर विद द ओलंपिक रिंग्स ड्रॉन ऑन इट. इट्स क्लियर. नाउ ओलंपिक फ्लेम, हम लोगों को पता है कि जब ओलंपिक गेम्स होते हैं तो उसमें एक मशाल जलाई जाती है, और ये सिर्फ ओलंपिक गेम में ही नहीं होता है, हम लोग स्कूल में एनुअल स्पोर्ट्स भी कंडक्ट करते हैं तो हम लोग उसमें एक मशाल जलाते हैं. एंड द फ्लेम इज नॉट लाइट अप ओनली इन ओलंपिक गेम्स, बट व्हेन द एशियन गेम इज ऑल्सो गोइंग ऑन तो वहाँ भी मशाल जलाते हैं. कॉमनवेल्थ इज गोइंग ऑन तो हम वहाँ भी मशाल जलाते हैं. तो ये मशाल क्यों जलता है? द ओलंपिक फ्लेम इज अ सिंबल ऑफ नॉलेज, लाइफ एंड हैप्पीनेस. द ओलंपिक फ्लेम है, ये सिंबल है जीवन का, जानकारी का और खुशियों का. एंड इट इज ऑल्सो सिंबलाइज ऑफ पीस, शांति का भी प्रतीक है. एंड दिस टॉर्च और फ्लेम इज लाइटेड और किंडल्ड ओलंपिया विलेज. ये जो टॉर्च है, ये जो मशाल है, ये जहाँ पर फर्स्ट मॉडर्न ओलंपिक गेम्स हुए थे ये वहीं से लाइट अप होता है, ये वहीं जलाया जाता है, और वहाँ से इसको हम उस जगह तक ले आते हैं जहाँ पर प्रेजेंटली ओलंपिक गेम्स होने वाला होता है. सपोज दैट कि अगर टोक्यो जापान में 2020 में ओलंपिक गेम्स होना था तो ये ओलंपिया वैली से मशाल चलती और इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के अंडर में या उससे अफिलिएटेड जितनी भी कंट्रीज है या ऑल द कंट्रीज दोज हु आर गोइंग टू पार्टिसिपेट इन द ओलंपिक गेम्स, ये उन सभी देशों से होता हुआ जिस दिन इनॉग्रेशन होना होगा ओलंपिक गेम्स का उसी दिन उस प्लेस पर पहुंचती है. और ये लाइट अप कैसे होती है? ये सन रेज से लाइट अप होती है. ये जो ओलंपिक मशाल है ये ओलंपिया वैली में सूरज की पहली किरण से इसको लाइट अप किया जाता है और ये सभी देशों से होते हुए उस प्लेस पर ले आते हैं जहाँ पर ओलंपिक गेम्स
होने वाला रहता है. किंडल इन द ओलंपिक विलेज ऑफ द ग्रीस एंड इट इज कैरिड बाय द रनर्स टू द प्लेस वेयर द ओलंपिक गेम्स आर गोइंग टू बी ऑर्गेनाइज. ड्यूरिंग द प्रोसेस इट कीप्स बर्निंग. ये जितने कंट्रीज से होते हुए जब हम इसको वापस ले आते हैं तो ये जलते हुए रहना चाहिए, ये मशाल बुझनी नहीं चाहिए. एट द एंड ऑफ द क्लोजिंग सेरेमनी, हम क्लोजिंग सेरेमनी जब गेम्स ख़त्म होते हैं, जब ओलंपिक गेम्स ख़त्म होता है, सेरेमनी ऑफ दिस गेम्स दिस फ्लेम इज एक्सटिंग्विश. जब ये ओलंपिक गेम्स ख़त्म होता है जब भी इसको जो है वो लाइट ऑफ किया जाता है. ओलंपिक गेम्स में अवार्ड्स भी दिए जाते हैं. वी नो दैट द एंशिएंट ओलंपिक गेम्स द विनर्स आर गेटिंग द क्राउन ऑफ ओलिव ऑयल, ओलिव लीव एंड दे आर गेटिंग सम ग्रेन्स एंड एनिमल्स. द पोएट्री इज ऑल रिटन ऑन देम एंड सो मेनी थिंग्स आर देयर. बट इन द मॉडर्न ओलंपिक गेम्स ऑल द विनर्स मीन्स द फर्स्ट सेकेंड एंड थर्ड पोजिशन होल्डर्स are getting the gold, silver and bronze medal with the certificates and the other participants are getting only the certificates. Means up to the 8th position holders all are getting certificate but the medals are getting only the first 3 positions holders. Now when modern Olympic Games started in 1896, you know, we are knowing that the in ancient Olympic Games women are not allowed to take part in the Olympic Games. Even they are not allowed to come in the stadium also. But in modern Olympic Games, when the first Olympic Games was organized, the women are not allowed to participate in the that game in 1896. But after that, what and think about that, the women shall also get a chance to participate. They start trying. And at the time, female athletes faced many prejudices. People worried that they could lose their femininity, over develop their muscles or become स्टरलाइट. लोगों की ये सोच थी उस वक्त कि अगर वीमेंस पार्टिसिपेट करेंगे तो उनके अंदर जो एक महिलाओं का गुण होता है वो उसको खो देंगे, क्योंकि फिर वो एक्सरसाइजेस करेंगे तो उनके मसल्स डेवलप होगी तो देर नॉट, वो अपनी ब्यूटी को खो देंगे. देयर फेस हैड टू ओवरकम दिस काइंड ऑफ एटीट्यूड एंड ग्रेजुअली टेक देयर प्लेस इन द गेम्स. लेकिन धीरे धीरे समय बदलता गया और लोगों की सोच भी बदली. एंड वुमेन्स मेड देयर ओलंपिक डेब एट द 1900 गेम्स इन पेरिस फ्रांस ओनली इन टेनिस एंड गोल्स. और 1900 में जो गेम्स हुए पेरिस में ओलंपिक गेम्स, उसमें वुमेन्स को परमिशन दिया गया ओनली इन टू इवेंट्स, दैट इज टेनिस एंड गोल्स. सब्सिक्वेंटली ओवर द क्रॉस ऑफ द सेंचुरी और उस गेम को कंप्लीट 100 साल से ज़्यादा हो गया मॉडर्न ओलंपिक गेम्स को होते हुए, दे गेन एक्सेस टू मोर एंड मोर स्पोर्ट्स. धीरे धीरे जो है वो एक एक गेम्स जो है वो वेमेंस के लिए उसमें अलाउ किया जाता रहा, लाइक स्विमिंग इन 1912, एथलेटिक्स इन 1928, वॉलीबॉल इन 1964, रोइंग इन 1976, साइकिलिंग इन 1984, फुटबॉल इन 1996. But it was not until the 212 games in Nandlan, with the introduction of women boxing also allowed in the Olympic Games. And is also the women could compete in all the sports on the programs. अभी जो भी मॉडर्न ओलंपिक गेम्स होते हैं, जितने भी इवेंट्स मेंस के लिए ऑर्गेनाइज किए जाते हैं उतने ही इवेंट्स हैं वो वुमेन्स के लिए भी ऑर्गेनाइज किए जाते हैं. Since 2004 games in Athens, जो वो एथेंस में गेम्स हुए, वैसे 2004 में
40% ऑफ एथलीट्स एट द गेम्स हैव बीन वुमेन. जितने मेंस पार्टिसिपेट किए उसका 40%. व्हाट इन 2016 रियो ओलंपिक्स 11,000 समथिंग मेंस हैव टेकन पार्टिसिपेटेड देयर एंड जस्ट 5,000 समथिंग वुमेन्स आर देयर एंड डिफरेंट इवेंट्स. तो हम ये कह सकते हैं कि जैसे जैसे मॉडर्न ओलंपिक गेम्स आगे बढ़ता गया उसमें बहुत से बदलाव आते गए, नई नई टेक्निक्स आती गई, वुमेन्स को परमिशन दिया गया उसमें पार्टिसिपेट करने के लिए, डिफरेंट डिफरेंट गेम्स जो हैं उनके लिए अलग अलग ओलंपिक गेम्स में एक एक इंक्लूड किया जाता रहा है और नाउ प्रेजेंटली दे ऑल आर पार्टिसिपेटिंग इन ऑल द गेम्स. ओलंपिक गेम्स की ओपनिंग और क्लोजिंग सेरेमनी के कुछ रिचुअल्स हम कह सकते हैं या कुछ सिस्टम कह सकते हैं. ओलंपिक गेम्स बिगिन एंड एंड विथ बिग सेलिब्रेशंस. Important ceremonies in which various rituals express the identity of the games. Today these rituals are the part of the protocol of the games. अभी ये opening और closing ceremonies में जो ये cultural programs हमको रंग बिरंगे program देखने को मिलते हैं ये उस game का protocol हो गया. और जो भी country Olympic games को organize करती है वो opening ceremony इतना खूबसूरत बनाना चाहती है, वो इतने टेक्निक उसमें यूज करना चाहते हैं और वो पूरे वर्ल्ड को शो करना चाहते हैं कि हम सबसे अच्छे हैं और हम सबसे अच्छा कर सकते हैं. तो व्हाट हैपन इन ओपनिंग सेरेमनी. इन ओपनिंग सेरेमनी द एंट्री ऑफ द एथलीट्स इनटू द स्टेडियम विद देयर डेलीगेशंस इन अल्फाबेट ऑर्डर. ऑल द कंट्रीज आर कमिंग इन अल्फाबेट ऑर्डर एक्सपेक्ट फॉर ग्रीस विच गोज फर्स्ट. ग्रीस को छोड़कर बाकी सभी कंट्रीज अल्फाबेट में रहती हैं. ग्रीस जो है वो पूरे उस मार्च पास्ट को लीड करता है एंड द होस्ट कंट्री विच ब्रिंग अप द रेयर. और होस्ट कंट्री जो होती है वो सबसे पीछे होती है. द डिक्लेरेशन ऑफ द ओपनिंग ऑफ द गेम्स बाय द हेड ऑफ स्टेट द होस्ट कंट्री देन द एड्रेस बाय द गेम्स ऑर्गेनाइजिंग कमेटी प्रेसिडेंट. After that, the speech is given by the International Olympic Committee President. The entry of the Olympic flag into the stadiums. After the speech of President IOC, then the Olympic flag is entered in the stadium. And the Olympic anthem is being sung there. The symbolic release of doves, symbol of peace, kabutar chode jaate hain. The oath shown by the athletes and an official from the host country respect for the rules. एक वहाँ पर oath ceremony भी होती है जिसमें सभी खिलाड़ी जो हैं वो right hand forward raise करके उसे एक oath लेते हैं कि they have to follow all the rules and regulations and show the sportsman spirits. तो वो एक oath भी होती है. The entrance of the फ्लेम एंड लाइटिंग द ऑफ द डोर. वो जो मशाल बना होता है स्टेडियम के ऊपर उसी वक्त वो टार्च लाई जाती है, फ्लेम लाते हैं और जो एथलीट्स होते हैं होस्ट कंट्री के जो रनर्स एथलीट्स होते हैं वो उनको ले जाते हैं और उसको ले जाके लाइट अप करते हैं और डिक्लेरेशन होता है ओलंपिक गेम्स ओपन. एंड द सेम वे क्लोजिंग सेरेमनी इज ऑल्सो देयर. क्लोजिंग सेरेमनी में क्या होता है, हैंड ओवर द ओलंपिक फ्लैग टू द नेक्स्ट ओलंपिक होस्ट सिटी और कंट्री टू कंटिन्यू ऑफ द गेम्स. एक सिटी में ओलंपिक गेम्स खत्म होता है आफ्टर 4 ईयर्स के बाद जिस कंट्री या जिस सिटी में ओलंपिक गेम्स होने वाले रहते हैं उस सिटी के मेयर को वो ओलंपिक फ्लैग जो है वो हैंड ओवर किया जाता है और इस गेम को कंटिन्यू किया जाता है. गैदरिंग ऑफ द एथलीट इन द स्टेडियम्स. सारे एथलीट्स जो होते हैं वो क्लोजिंग सेरेमनी के टाइम में जैसे ओपनिंग सेरेमनी में मार्च पास करके आते हैं वैसे क्लोजिंग सेरेमनी में भी मार्च पास करके आते हैं. दे सेइंग गुड बाई टू ईच अदर एंड द फ्लेम वॉज एक्सटिंग्विश. और जो मशाल जलती रहती है उसको बुझा दी जाती है
and then the declaration of the closing of the games by the IOC president. फिर इंडियन इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी के प्रेसिडेंट द्वारा जो है वो गेम को क्लोज करने के लिए जो अनाउंसमेंट होता है एंड दे ऑल से ईच अदर गुड बाय एंड आफ्टर दैट दे गो बैक टू देयर नेटिव कंट्री. सो दिस इज द मॉडर्न ओलंपिक गेम्स. सम रूल्स एंड रेगुलेशंस हैव आल्सो मेड बाय द इंटरनेशनल ओलंपिक committee and we will discuss it in the next lecture about the International Olympic Committee, Indian Olympic Associations and their objectives. Okay, thank you very much.